मोबाइल में कैसे स्पीकर की आवाज को बढ़ाया जा सकता है। जब से आपने यहाँ पे मोबाइल लिया है तब से यहाँ पे क्या है, मोबाइल में नाक के बराबर यहाँ पे आवाज आती है, यानी कि डिफॉल्ट से ही यहाँ पे कम आवाज आती है। या फिर आपके मोबाइल में यहाँ पे क्या स्पीकर में अच्छे से यहाँ पे आवाज आती थी पहले, अब यहाँ पे नहीं आती है, यानी कि बहुत ही यहाँ पे कम आवाज आती है। चाहे फिर आपके मोबाइल में यहाँ पे 2 स्पीकर दिए गए हैं, चाहे फिर यहाँ पे एक यहाँ पे स्पीकर यहाँ पे दिया गया है। कैसे मोबाइल के स्पीकर के वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं, यानी कि यहाँ पे कैसे वॉल्यूम को बूस्ट किया जाता है, डबल से यहाँ पे ट्रिपल साउंड यहाँ पे सिस्टम किया जाता है। जितने भी हम यहाँ पे सेटिंग करने वाले हैं ना, आपको यहाँ पे सिस्टम वाइज उसको यहाँ पे सेट करना है। हर एक सेटिंग आपके सिस्टम में यहाँ पे अवेलेबल यहाँ पे होने वाली है। अब यहाँ पे बात करते हैं नंबर 1 सेटिंग के बारे में। आपको यहाँ पे जाना होगा मोबाइल की यहाँ पे मेन सेटिंग में। ये देख लीजिए, आपको यहाँ पे ऐसे मेन सेटिंग में यहाँ पे आ जाना है। फिर आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे जाना होगा एडिशनल सेटिंग के अंदर। ये देख लीजिए, जो यहाँ पे एडिशनल सेटिंग है यहाँ पे आ जाना है। जैसे आप यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में यहाँ पे आ जाते हैं ना, आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लियर स्पीकर वाले फंक्शन को यहाँ पे फाइंड करना है। सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, स्पीकर को यहाँ पे क्लियर करना है। जो भी यहाँ पे मॉइस्चर और डस्ट होगा ना, वो यहाँ पे स्पीकर से यहाँ पे क्लियर यहाँ पे होने वाला है। ठीक है, अगर हम यहाँ पे दूसरे मोबाइल की यहाँ पे बात करते हैं, हम यहाँ पे देखते हैं कि भाई जो यहाँ पे क्लियर स्पीकर का यहाँ पे ऑप्शन है वो यहाँ पे आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। अगर हम यहाँ पे इसके एडिशनल सेटिंग में जाते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लियर स्पीकर का यहाँ पे क्या है, इसमें यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा है। तभी तो मैंने आपको यहाँ पे 2 मोबाइल दिखाए गए ना, बाद में आप यहाँ पे ये ना बोले कि भाई मेरे मोबाइल में यहाँ पे ये वाली सेटिंग नहीं है। अगर आपके मोबाइल में यहाँ पे क्लियर स्पीकर यहाँ पे ऑप्शन है ना, इसको आपको यहाँ पे प्रेस कर देना है, हल्की सी यहाँ पे क्या साउंड आने वाली है। ठीक है, अगर आपके मोबाइल में ये वाला ऑप्शन नहीं है, आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउजर में जाना है और आपको यहाँ पे टाइप करना है फिक्स माय स्पीकर। जैसे आप यहाँ पे फिक्स माय स्पीकर में जाएंगे, आपको यहाँ पे क्या ये वाली सेटिंग यहाँ पे मिलने वाली है। आपको यहाँ पे क्या करना है, इसको यहाँ पे एक बार 1 मिनट तक यहाँ पे प्रेस कर देना है, या फिर आपको यहाँ पे 30 सेकंड में यहाँ पे प्ले करना है। कैसे प्ले करना है, यहाँ पे ऐसे करके यहाँ पे प्रेस आपको यहाँ पे कर देना है। जैसे यहाँ पे 30 सेकंड यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे, आपको यहाँ पे ऐसे करके यहीं से इसको स्टॉप आपको यहाँ पे कर देना है। यहीं से ऑन करना है और यहीं से इसको स्टॉप यहाँ पे कर देना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं अगली सेटिंग के बारे में। आपको यहाँ पे वापिस से मोबाइल की यहाँ पे मेन सेटिंग में यहाँ पे आ जाना है। ये देख लीजिए, इस तरीके से आपको यहाँ पे वापिस से मेन सेटिंग में यहाँ पे आ जाना है। ठीक है, जैसे आप यहाँ पे मेन सेटिंग में यहाँ पे आ जाते हैं ना, यानी कि हम यहाँ पे 2 नंबर की यहाँ पे सेटिंग करने वाले हैं। आपको यहाँ पे जाना होगा साउंड एंड वाइब्रेशन वाली सेटिंग में। हर एक मोबाइल में यहाँ पे क्या है, साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग यहाँ पे दी रहती है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, हम यहाँ पे दूसरे मोबाइल में भी जा रहे हैं साउंड एंड वाइब्रेशन वाली सेटिंग में। आपको यहाँ पे क्या करनी है, बेसिक वॉल्यूम की यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे सेटिंग करनी है। जितने भी यहाँ पे साउंड रिलेटेड सिस्टम है ना, इन सबको यहाँ पे क्या है, हाई आपको यहाँ पे कर देना है, जिस चीज की आपको यहाँ पे साउंड ज्यादा चाहिए। ठीक है, अगर आपके यहाँ पे ये बिल्कुल सिस्टम ठीक है, फिर भी यहाँ पे मोबाइल में स्पीकर की आवाज नहीं आती है ना, अब थोड़ा ध्यान से देख लीजिए अगली सेटिंग यहाँ पे कौन सी करनी है, जिसको बोलते हैं वॉल्यूम बटन फंक्शन। जो यहाँ पे कैसे सेट होता है, रिंगिंग टोन में यहाँ पे सिलेक्शन होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं रिंग टोन वॉल्यूम में है ना, तो यहाँ पे कैसे यहाँ पे मोबाइल में स्पीकर की आवाज ज्यादा आ सकती है। आपको यहाँ पे क्या करना है, मीडिया वॉल्यूम यहाँ पे ऐसे करके यहाँ पे सिलेक्शन कर देना है। अगर मान लो ये वाला फंक्शन नहीं है, तो आपको यहाँ पे जाना होगा साउंड असिस्टेंट वाले फंक्शन में। फिर आपको यहाँ पे क्या करना है, ये वाली सेटिंग यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे ऑन यहाँ पे कर देने हैं। उसके बाद आपके मोबाइल में यहाँ पे स्पीकर की आवाज ज्यादा आने वाली है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, ये वाली सेटिंग यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे ऑन कर देने हैं। जितने भी यहाँ पे सेटिंग बता रहा हूँ, हर एक सेटिंग यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तब जाके यहाँ पे मोबाइल में यहाँ पे स्पीकर की आवाज ज्यादा आने वाली है। उसके बाद आपको यहाँ पे जाना होगा वापिस से मेन सेटिंग में। फिर आपको यहाँ पे जाना होगा मोबाइल की एडिशनल सेटिंग में। जैसे आप यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में आ जाते हैं, देख लीजिए ध्यान से, हम यहाँ पे दूसरे मोबाइल में भी यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में जा रहे हैं। फिर आपको यहाँ पे जाना होगा एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन में। देख लीजिए, जैसे आप यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी वाले फंक्शन में जाते हैं, आप यहाँ पे देखेंगे, क्या देखेंगे, ऊपर की साइड में यहाँ पे सेक्शन आ रहे हैं ना, हो सकता है फिर आपके मोबाइल में यहाँ पे यही सेम सेक्शन नीचे की यहाँ पे साइड में दिए गए हो। आपको यहाँ पे जाना होगा हेयरिंग वाले सेक्शन में। यहाँ पे क्या होता है, मोनो ऑडियो की सेटिंग यहाँ पे कैसे होती है, डिफॉल्ट से बंद यहाँ पे होती है। इस सेटिंग को यहाँ पे क्या कर देना है, ऐसे करके यहाँ पे ऑन आपको यहाँ पे कर देना है, जिससे यहाँ पे मोबाइल में जो स्पीकर की आवाज है ना, काफी ज्यादा यहाँ पे लाउड होने वाली है। अगर आपने यहाँ पे ऑडियो बैलेंस का यहाँ पे छेड़छाड़ किया है, इसको यहाँ पे सेंटर में यहाँ पे सेट यहाँ पे कर देना है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं अगली सेटिंग के बारे में।
आपको यहाँ पे जाना होगा वापस एडिशनल सेटिंग में, फिर आपको यहाँ पे जाना होगा मोबाइल के यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन में। देख लीजिए हम यहाँ पे जा रहे हैं डेवलपर ऑप्शन में। आप यहाँ पे ध्यान से देख लीजिए कौन सी सेटिंग आपको यहाँ पे अप्लाई करनी है। आपको यहाँ पे एक सेटिंग फाइंड करनी है जिसको बोलते हैं अनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। ध्यान से देख लीजिए इस सेटिंग को, जो यहाँ पे कैसे होती है, डिफॉल्ट से यहाँ पे बंद यहाँ पे होती है। अगर आपके मोबाइल में ये वाली सेटिंग यहाँ पे बंद है ना, इसको यहाँ पे आपको ऑन कर देना है। अगर हम यहाँ पे दूसरे मोबाइल की यहाँ पे बात करते हैं, हम यहाँ पे देखते हैं क्या यहाँ पे ये वाली सेटिंग यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे ये वाली सेटिंग तो दी है, लेकिन वो यहाँ पे अलग नाम से यहाँ पे दी गई है, यानी कि डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, जो यहाँ पे कैसे होता है, डिफॉल्ट से ऑन होता है। इसको यहाँ पे बंद यहाँ पे कर देना है। अगर आपके मोबाइल में यहाँ पे अनेबल दिया है तो यहाँ पे ऑन करना है। अगर आपके मोबाइल में यहाँ पे डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम दिया है तो इसको यहाँ पे क्लोज आपको यहाँ पे कर देना है, जिससे यहाँ पे मोबाइल में जो स्पीकर की आवाज है ना वो यहाँ पे बढ़ने वाली है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं अगली सेटिंग के बारे में। आपको यहाँ पे वापस से मोबाइल के यहाँ पे होम स्क्रीन में यहाँ पे आ जाना है। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देख लीजिए, आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। एप्लीकेशन यहाँ पे कैसे डाउनलोड करनी है, कहां से करनी है, वो मैं आपको यहाँ पे वीडियो के बीच में बताने वाला हूं। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देख लीजिए, जो यहाँ पे सिस्टम वॉल्यूम दिया होता है ना, यानी कि जो यहाँ पे वॉल्यूम से अप एंड यहाँ पे डाउन हो रहा है, वो यहाँ पे डिफॉल्ट वॉल्यूम यहाँ पे आपके मोबाइल में यहाँ पे इतना दिया रहता है, जिससे यहाँ पे मोबाइल में कम आवाज आती है। यानी कि जो यहाँ पे डिफॉल्ट से स्पीकर दिया गया है उतनी यहाँ पे आती है। जो यहाँ पे बूस्ट वॉल्यूम दिया गया है, आप इसको यहाँ पे क्या है, ऐसे करके अपने मोबाइल के स्पीकर के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हैं, जितना आपका मोबाइल का स्पीकर यहाँ पे झेल सकता है। अपने अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे क्या करना है, वॉल्यूम बूस्टर को यहाँ पे ऐसे करके यहाँ पे सेट आपको यहाँ पे कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, थ्री डॉट मेनू में जाना है, सेटिंग वाले ऑप्शन में यहाँ पे आ जाना है। जितने भी यहाँ पे टिक सिस्टम दिख रहे हैं ना, इन सबको आपको यहाँ पे क्या करना है, ऐसे करके यहाँ पे टिक आपको यहाँ पे कर देना है, जिससे यहाँ पे क्या होगा, अगर यहाँ पे मोबाइल स्विच ऑफ भी हो जाएगा ना, तब भी यहाँ पे सेटिंग यहाँ पे ऑन यहाँ पे रहने वाली है। मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, देखिए कैसे यहाँ पे सिस्टम यहाँ पे ऑन रहने वाला है, कहां से आपको यहाँ पे पता चलने वाला है। चेक सिस्टम यहाँ पे कैसे करना है, आपको यहाँ पे क्या करना है, नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पे ऐसे करके यहाँ पे स्वाइप डाउन करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या आ रहा है, यहाँ पे बूस्टर सिस्टम यहाँ पे क्या आ रहा है, ऑन यहाँ पे आ रहा है। अब मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कौन सी एप्लीकेशन आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर में जाना है, सुपर लाउड वॉल्यूम बूस्टर आपको यहाँ पे सर्च करना है। आप यहाँ पे देखेंगे ये वाली एप्लीकेशन आपके सामने यहाँ पे आने वाली है, सुपर बूस्टर इंक्रीज वॉल्यूम के नाम से यहाँ पे हो सकती है। ठीक है, आपको यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर देना है। इंटरफेस मैंने आपको यहाँ पे बता दिया कैसे इसको यहाँ पे यूज करते हैं। तो गाइस, चैनल पर नया सब्सक्राइब करना है, लाइक करना और शेयर करना है ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।